السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك ملك ولك بمثل. رواه مسلم. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی مسلمان بندہ ما من عبد مسلم یدعو لأخیہ اپنے بھائی کے لیے اس کے پیٹ پیچھے دعا کرے بظہر الغیب، تو فرشتہ کہتا ہے وقال الملک ولک بمثل، جتنی دعائیں تو نے بھائی کے لیے مانگی ہیں تجھے بھی وہ ساری دعائیں ملے. اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم کے اندر پیش کیا ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثۃ لا ترد دعوتهم. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں جن کی دعا رد نہیں ہوتی. الامام العادل، انصاف کرنے والا امام، والصائم حین یفطر، روزے دار جب تک کہ وہ روزے کی حالت میں ہے، ودعوت المظلوم مظلوم کی دعا. اس دعا کو اللہ تعالیٰ بادلوں کے اوپر سے اٹھاتا ہے، یرفعها فوق الغمام وتفتح له ابواب السماء، مظلوم کی دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں. ویقول الرب عز وجل، اور اللہ کہتا ہے وعزتی، قسم ہے میری عزت کی، لانصرنک، میں ضرور مظلوم کی مدد کروں گا، ولو بعد حین، گرچہ کہ تھوڑی دیر کے بعد سہی. اس حدیث کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے شیخ البانی رحمہ اللہ کی صحت کے ساتھ بیان کیا ہے. معزز دوستوں، بزرگوں، میں رمضان المبارک کو ایک مدرسہ سمجھتا ہوں. میں رمضان المبارک کو ایک مدرسہ سمجھتا ہوں. جیسا مدرسے میں آپ بچے کو ڈالتے ہیں، بالکل اس کو الف با تا بھی پڑھنے نہیں آتا، مگر وہاں سے وہ حافظ قرآن بن کر باہر نکلتا ہے، اس طریقے سے ہم لوگ بھی اس مدرسے میں داخلہ لیے ہیں. اور یہ مدرسہ کبھی بسپر 9 دن کا ہوتا ہے، کبھی 30 دن کا ہوتا ہے. روزانہ ایک ایک درس کے ذریعے، عشاء کے درسوں کے ذریعے، جمعہ کے خطبوں کے ذریعے سے ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ ختم ہونے سے پہلے پہلے ہمارے اندر کچھ تبدیلی آ جائے، ہم بدلیں انشاءاللہ تعالی. اللہ کی قسم، میں عموماً نہیں کھاتا قسم، اللہ کی قسم، اس سے اچھا ماحول بدلنے کا جو رمضان میں ایک مسلمان کو اللہ دیتا ہے اور دوسرے مہینوں میں نہیں ملتا، اس سے بہتر موقع نظر نہیں آتا. یہ پہلی چیز ہے جو میں اس حدیث کے ترجمے سے پہلے آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. میں نے 2 حدیثیں پڑھی، اور آپ نے نماز میں بھی دیکھا ہوگا میں نے دعائیں والی آیتیں ہی پڑھی. وہ آیتوں کا میں نے انتخاب کیا جس میں بہترین دعائیں موجود ہیں، اس لیے کہ مجھے دعا کے بارے میں ہی بولنا ہے. آپ کو رمضان کو دعا کے ساتھ ملا کر بولنا ہے. اس سے پہلے ایک قرض رہ جائے گا، جس بھائی نے بھی یہ لایا ہے میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سب سے پہلے مجھے معلوم نہیں کون لے کر آئے ہیں، کل ایک حدیث ہمارے سامنے آئی تھی، اگر کوئی روزہ نہیں رکھ رہے ہیں کسی کے گھر میں، کسی مجبوری کے تحت، بیماری کے تحت، بڑی عمر ہونے کی وجہ سے، تو میں نے اس کا ذکر کیا تھا. سا اس کو کیا کہتے ہیں، اور ایک ہوتا ہے وہ عصا، وہ لکڑی جو پکڑ کر ہم جمعہ میں کھڑے ہوتے ہیں اس کو عصا کہتے ہیں، عین بڑھا لیجئے صرف، اور اس کو کیا کہتے ہیں، سا آخری میں اس کے عین آتا ہے، سبحان اللہ. اس کا پو حصہ، اس کا پو حصہ جو ہے گہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہاں لکھا ہوا ہے مدنی سا. اللہ کے رسول
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पौ हिस्सा इसकी गेहूं एक रोजे के बदले दी जाती थी। सुभान अल्लाह, यही असल है। आप इसको लेकर जाएं, पौ हिस्सा इसमें डालें, आप इसको तोल कर देखें। उलमा इकराम ने क्या कहा है, ये कितना होता है? कल मैंने क्या कहा, निसफ किलो, निसफ किलो व अशरत ग्राम। ऐसे याद रखो ना, अरबी का एक लफ्ज तो याद कर लो कम से कम। निसफ किलो व अशरत ग्राम, सऊदी में उमरे को जाओगे तो कम से कम काम आएगा। निसफ किलो व अशरत ग्राम, आधा किलो और 10 ग्राम। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी चीज, आप सबके लिए ताज्जुब होगा, इतने पानी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल किया करते थे। खड़ गया नहीं मैं सेकंड के लिए, इतना तो हम शुरू में बहाते हैं हमाम साफ करने के लिए, इतना क्या और ज्यादा बहाते हैं। इतने पानी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे खूबसूरत इंसान, यह हमारा मानना है, जिनके बाल यहां तक थे गर्दन तक, बाल भी बड़े थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, मरते दम तक 20 से ज्यादा बाल सफेद नहीं हुए थे सर और दाढ़ी को मिलाकर, ऐसी शख्सियत सुभान अल्लाह इतने पानी में गुस्ल कर रही है। हमें कैसा करना है आप सोच लीजिए। कभी गुस्ल और वजू के मौजू पर इंशाअल्लाह इसको मैं आपके सामने कहूंगा। पहली बार इसी मस्जिद के अंदर जब मैंने इसका पौ हिस्सा होता है मुद, मैंने हदीस बयान की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुद में वजू बनाते थे। कितना पानी हम लोग अल्लाह बचाए जाया करते हैं वजू करते वक्त में। कई लोग दरस में बैठते, अल्लाह जजाए खैर दे उनको, मुझ पर एतराज किए, कैसा हो सकता भाई इसके पौ हिस्से में वजू कैसा हो सकता है मुद में। अल्हम्दुलिल्लाह बाहर में गया, मुद में पानी लिया उस वक्त में, और जरा दुबला भी था तब, ठीक है, वहां वजू बना के मैं दिखाया, थोड़ा सा पानी बच भी गया। करना चाहें तो इंशाल्लाह हम कर सकते हैं, मगर एक अलग दर्स है ये, इस पर इंशाल्लाह जब बात करेंगे तो इंशाल्लाह हम करेंगे। एक वादा लेना चाहता हूं, इंशाल्लाह देंगे पानी का, इंशाल्लाह हम खर्च कम करेंगे, जाया नहीं करेंगे पानी इंशाल्लाह। ये लोग कह रहे हैं सेव वाटर सेव वर्ल्ड जो लिखा जाता है, उस पर नहीं कह रहा हूं मैं, मेरे रसूल ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम नहर पर भी बैठकर वजू बना रहे हो, नहर बह रही है वहां भी तुम वजू बना रहे हो, उस वक्त भी तुम पानी जाया नहीं कर सकते, 3 मर्तबा से बढ़कर तुम धो नहीं सकते, एक अलग चीज है। इंशाल्लाह इसी रमजान में एक दर्स इस पर हम रखेंगे इंशाल्लाह, ठीक है ना इंशाल्लाह। आज जो हदीसें हमने पढ़ी हैं, मैंने उनवान बांधा है, कुछ लोग ऐसे हैं दुनिया में उनकी दुआ रद्द नहीं होती, उनकी दुआ अल्लाह जरूर कबूल करता है। हम कोशिश करें अपने आप को उन लोगों में शामिल करें, मकसद यही है, हम कोशिश करें उन लोगों में अपना नाम लिखवा लें, अपने आप को लेकर आ जाएं जिनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला रद्द नहीं करता है इंशाल्लाह। पहले नंबर पर मैंने लिखा है दावतुल मुस्लिम लियाकीहि बिज़हरिल गैब, बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, उनका नाम लेते हुए भी दुख होता है, दुख क्या बोल रहा हूं मैं, दुख होता है, इसलिए कि वह स्पेन के रहे हैं, कहां के, अंदलुस स्पेन के रहे हैं, जहां मुसलमानों ने 750 साल तक गवर्नमेंट की है, हुकूमत की है। इब्न हजम, क्या नाम, इब्न हजम, बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, उनका एक लफ्ज है, देखो कभी दुआ में तासीर नहीं मिल रही है, दुआ कबूल नहीं हो रही है, इस हदीस पर अमल करो, दुआ कबूल होगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हदीस क्या है, अबू दर्दा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा मिन अब्दिन मुस्लिमिन, कोई भी मुसलमान बंदा यदउ लि अखीहि, अपने लिए दुआ नहीं, अपने भाई के लिए दुआ मांगे, अपने भाई के लिए दुआ मांगे बिज़हरिल गैब, उसके पीठ पीछे, उसके सामने करने वाला अक्सर क्या होता है, सामने करने वाला अक्सर क्या होता है, सामने जो चढ़ाता है उसको अक्सर क्या बोलते हैं, रियाकारी में आ सकता है वो, सुभान अल्लाह, चढ़ा सकता है, मुनाफिक भी हो सकता है वो, पीठ पीछे अगर दुआ करता है उसके सामने नहीं, सुभान अल्लाह इल्ला कौलल, देखो कितना बारीक फर्क है, पहले ऐसे पढ़ दिया मैं इल्ला कौलल मलक, क्या पढ़ा मैं मलक, मलक का माना होता फरिश्ता, मलक को मलिक बना देंगे तो बादशाह क्या होता जी, जबर को जेर कर दिए तो क्या होता है, बहुत कुछ हो जाता है जी, जबर को जेर कर दिए अरबी में पूरा माना बदल जाता है। मैंने इसको पढ़ना है मलक, क्या पढ़ना है मलक, एक फरिश्ता खड़ा होता है
अगर गलती से किसी ने इसको मलिक पढ़ दिया वो बादशाह हो जाएगा माना। इसलिए कुरान पढ़ते वक्त जबर जेर को अल्लाह के वास्ते बहुत गौर से पढ़ो, बहुत गौर से पढ़ो, माना कहां का कहां चला जाता है। ये फरिश्ता खड़ा होता है और उसके लिए ये दुआ करता है, वलक का बिमिसल, जो भी तूने इसके लिए मांगा है वो सारी चीजें अल्लाह तुम्हें अता फरमाए। इंशाल्लाह ये दुआ कबूल होने का एक बेहतरीन तरीका है। कभी हमारी दुआएं कबूल नहीं होती ना, दूसरे को दुआ दो, फरिश्ता वो सारी दुआएं तुम्हें देगा इंशाल्लाह। इस तरीके से हमारे लिए दुआएं कबूल होंगी इंशाल्लाह। इतना बड़ा दिल है, क्या पूछ रहा हूं मैं, खुल्ला पूछ रहा हूं, इतना बड़ा दिल है नहीं है इतना बड़ा दिल हम ना। जी हां, हम मांगते नहीं, बखील है हम, दूसरों के लिए कौन मांगेगा। अल्लाह इसके बच्चे को हाफिज कुरान बना, अल्लाह इसके बच्चे को डॉक्टर बना, अल्लाह इसके बच्चे को कामयाबी अता फरमा, अल्लाह इसकी बच्ची को अच्छा रिश्ता अता फरमा, ये सारी दुआएं तुम्हें मिलेंगी। अल्लाह अकबर। फरिश्ता कहेगा अल्लाह इसकी बच्ची को अच्छा रिश्ता अता फरमा, अल्लाह इसकी तिजारत में कामयाबी अता फरमा। एक तरीका भाई जहन में बिठा लिए भाइयों, पहला तरीका है। दूसरा, हमारे रोजे से ताल्लुक रखने वाली एक बड़ी हदीस मैंने पढ़ी है, सुभान अल्लाह। तीन लोग दुनिया में ऐसे हैं जिनकी दुआएं अल्लाह रद्द नहीं करता, ये तीन और ये एक मिला लिए तो कितने हुए, टोटल चार आदमी हो गए इंशाअल्लाह ताला। तीन लोगों जिनकी दुआएं अल्लाह रद्द नहीं करता है, सलासतुन ला तुरद्दु दावतुहुम। पहले नंबर पर अल इमाम अल आदिल, इंसाफ करने वाला बादशाह कौन, अल्लाह हमको एक अच्छा लीडर अता फरमाए। हम हिंदुस्तान के मुसलमानों को अल्लाह एक अच्छा लीडर अता फरमाए जो हम सबको जोड़कर इस जिल्लत से बाहर निकाले। इंसाफ करने वाला बादशाह इमाम, इंसाफ करने वाला इमाम पहले नंबर पर। इस पर चूंकि बहस नहीं है, रमजान का महीना है। दूसरा, वो सॉइम हीन युफ्तिर, रोजेदार कौन, याद रखो जी रोजेदार। आप बहुत बड़े हो, आप अल्लाह के पास आपकी दुआएं रद्द नहीं होती, रोजेदार की दुआएं रद्द नहीं होती। कब से कब तक दुआ मांगना है मुझे यह बोलना है, कब से कब तक हमारी दुआ में, रोजेदार की दुआ में ताकत होती है, तासीर होती है, पूछूं बोलूं कब से कब तक भाई। खाली वो इफ्तार से पहले पांच मिनट भाग भाग को आपको जल्दी जल्दी बैठ को, उन्होंने बेचारा अजान दे दिया तो भी हाँ दुआ मांग ले करो। अजीब तमाशा करते हैं कुछ लोग दो मिनट तीन मिनट तक भी वो उल्टा नबी की नाफरमानी करके, कितना बड़ा लफ्ज बोल रहा हूं मैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करके। मैं कई लोगों को देखा हूं बहुत बड़े आदमी बनकर, इधर अल्लाह के रसूल कहते हैं जैसे ही इफ्तार का वक्त हो इफ्तार कर लो, ये नबी की सुन्नत है। कैसा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ में पानी लेकर सूरज की तरफ देखते थे, गुरूब हुआ क्या, जैसे ही सूरज गुरूब होता फौरन आप इफ्तार करते थे, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है। इधर अजान दी जा रही हो और इधर आदमी दुआ में मशगूल हो, ये दुआ नहीं है। आप उस वक्त भी कीजिए, आप जब से रोजे में हैं, अभी आप सहरी किए अल्हम्दुलिल्लाह, आप रोजे में आ गए अंदर, फजर की अजान के साथ रोजे के अंदर आ गए आप अल्हम्दुलिल्लाह, अब से लेकर आप जब तक इफ्तार नहीं करते ये सारे वक्त में कभी भी दुआ मांग सकते हैं। अल्लाह अकबर। जोहर की नमाज को पहले आ जाइए, आना ही है, जरा पहले आ जाइए, अजान और इकामत के बीच का जो टाइम होता है पहले से मालूम है ये कबूल होने का वक्त है, रोजे में भी हैं, अजान और इकामत के बीच का टाइम भी तुम्हें मिल रहा है, क्यों दुनिया वालों से शिकायतें करते हो, आ जाओ रब से शिकायत करो, उससे दुआ मांगो, अल्लाह दुआ कबूल करेगा इंशाल्लाह। ठीक है, पूरा टाइम तुम्हारे सामने है, पूरा सहरी से लेकर इफ्तार तक कभी भी मांग सकते हो, अल्लाह जरूर इंशाल्लाह कबूल करेगा। कितने लोग हुए, सच बोलो जी, पहली हदीस छोड़ डाले ना, कितने लोग हुए, इन्होंने चार बोलते हैं, इन्होंने दो बोलते हैं, तीन, अब तक तीन हुए। अब जो आ रहा है वो चौथा है, अल्लाह हमें भी ये देखने का मौका अता फरमाए। इस पर बात खत्म करता हूं, लंबा नहीं करूंगा दर्स इंशाल्लाह, इत्मीनान से बैठे। वह दावतुल मजलूम, मजलूम की दुआ भी अल्लाह कबूल करता है। बहुत मजलूम है मेरे नौजवान भाई, मेरे मुसलमान साथी, आज भी कल भी किसी के घरों को जलाया गया है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अखबार देखते हुए डर होता है, खबर पढ़ते हुए डर होता है, कहां ये लोग क्या कर देंगे हमारे बारे में। हमारी बच्चियां भी मजलूम हैं, जो 21,000 बच्चियां एग्जाम में नहीं जा सकी हैं, हमारे नौजवान भी मजलूम हैं। अल्लाह ताला का वादा है, मजलूम की बद्दुआ को मैं
अबरों के ऊपर से उठाता हूं, पैसा अबर के ऊपर से उठाता हूं और उसके लिए मैं आसमान के दरवाजे खोलता हूं। और अल्लाह का ये लफ्ज है, वह यकूल रब अज़ वजल, अल्लाह कहता है मेरी इज्जत की कसम, क्या लफ्ज, मेरी इज्जत की कसम, मैं जरूर मजलूम की मदद करूंगा, हां थोड़ा वक्त लगेगा। क्या कहता है अल्लाह ताला, लफ्ज कितना प्यारा है देखो, हां वक्त लगेगा, अभी फौरन नहीं होगा। अल्लाह कहता वलो बाद हीन, थोड़ी देर के बाद सही, मजलूम की दुआ जरूर कबूल होगी। अल्लाह से हम दुआ करते हैं, अल्लाह हम सारे मजलूमीन की अल्लाह दुआएं इस माह मुबारक में अल्लाह कबूल फरमाए। ये चार लोग जिनका मैंने तस्किरा किया है, और चार से ज्यादा लोग हैं, कल के दरस में इंशाल्लाह उनका मैं तस्किरा करूंगा। अल्लाह तबारक व ताला, मैं इस वक्त एक और दुआ कर देता हूँ, हमारे हाफिज साहब बीमार हैं जो नमाज तरावीह पढ़ाते हैं, अल्लाह उनको भी शिफाए आजिला कामिल अता फरमाए। तो मुझे भी मिल गई ना दुआ, वो मुझे मिली नहीं मिली दुआ, वो अल्लाह ताला उनको शिफाए आजिला कामिला अता फरमाए, अल्लाह उनको सेहत अता फरमाए, अल्लाह ताला हर बीमार को अल्लाह शिफाए आजिला कामिला अता फरमाए, हर मजबूर की अल्लाह मजबूरी दूर फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।